2 व्लॉग का। आइए एंजॉय करें, चेक करें व्लॉग का। ओके चलो भाई साइड पे जा रहे हैं तो उससे रास्ता तो नहीं होगा, बट ये है कि जाके कर लेते हैं और ये रास्ता जो है उससे भी जी। अभी जा रहे हैं किला बक्सर वाली साइड पे, उधर गए हैं फौजी वाली साइड पे, वो जाने नहीं थे, वो कह रहे थे कि रास्ता बंद है। तो कयामत है। ये जी किला बक्सर जा रहे थे, तो ये देखें चश्मा बना हुआ बहुत प्यारा। चलते हैं तो चेक करवाता हूँ आपको मैं। ये आ गए हैं चश्मे के अंदर, अभी मजा आएगा ना। तो पानी चेक करें कितना ज्यादा है। तो ये भाई कैसा फील हो रहा है? 200 रुपए दे और 50 रुपए कट ओवर एक्टिंग की वजह से। थकान दूर हो गई है ना, और देख के गिरना नहीं है। आए चेक करवाते हैं कहाँ तक आ रहे हैं, तक जाते हैं वहाँ तक चेक करते हैं। बुरा लगता है भाई आप। ये देखें ये कुछ ऐसा भी है, इधर के लोग जो थे इधर पानी की बहुत कमी है, मतलब और क्या नहीं होता कुछ, तो इसलिए यहाँ पे लोग नहाते हैं। ये देखें साबुन पड़ा हुआ सेफ्टी वगैरह, तो इधर ही सब लोग नहाते हैं। तो चेक करें बहुत अच्छा व्यू है। चेक करें पानी माशाल्लाह बहुत ठंडा। ये देखें और चला कुदरती पानी है, मज़ा आ जाएगा। ये देखें कुदरती पानी है। जोर जोर से बोल के लोगों को स्कीमें बता दे। ये भाई कैसा महसूस कर रहे हैं आप? बहुत माल महसूस कर रहा हूं। मालूम है तेरे बाप को मत सिखा। देखें पानी की कैसी आवाज़ आ रही है, कैसे ग्लेशियर से पानी आ रहा है। ले जी चश्मे के नज़ारे बह तो सकते नहीं हम भी इतना नहाने को। मैं चेक करते हैं, कभी कभी बंदा आता है तो उधर नहा भी ले तो कुछ नहीं होता। क्यों तो ये भैया को क्या है यार, आएंगे नहाने? हाँ जी जरूर चले यार। Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste. वापस जा रहे हैं, वापस जाके फिर आपको चेक करवाते हैं क्या चीज़। रुको जरा सबर करो। ये गाँव बना हुआ है, बड़ी प्यारी चीज़ बनी हुई है। ऐसी वैल्यू में घूमने का मज़ा आता है। ये क्या लोग चले जाते हैं, लाहौर चले जाते हैं या किसी साथ जाते हैं। ले जंगल में एंटर हो गए, ये जंगल वाला सारा एरिया, तो इधर जा रहे हैं, देखते हैं सारा जंगल का। ओ शेर आया, वाह बाकी लोग देखते हैं, मैंने बहुत देखा है, तो आई तो भाई इसमें नहीं किया अच्छा आ जाए। A few moments later. ये जी किला बक्सर आ गए। ये सारी हिस्ट्री लिखी हुई है इस किले की। ये है किला बक्सर। ये सब देखें, उस साइड पे भी शायद मज़ार बना हुआ है, और ये किला है। आए चलते हैं ऊपर, आपको चेक करवाते हैं।
रास्ता, मैं इन्हें चेक करवाता हूँ। ओके, कैसे बनी हुई है गुफा टाइप, ये देखें। ये इस किले का सब फ्रंट है, ये देखें। ये शायद जेल वगैरह बनी हुई है, ये देखें। ये सब, ये देखें। ये दरवाज़ा तो बंद है, इसी टाइप की कोई चीज़ है। तो ये भाई वो क्या चीज़ है? क्या वो वाली? चले कि रास्ता बंद है? कौन है ये लोग? ये किले का सारा एरिया है, किला बक्सर। ये देखें, ऊपर से भी चेक करवाता हूँ आपको। सारा किला बना हुआ है, देखें सब। ये जी जो किला है चेक किया है, किला बक्सर। तो ये सब इसकी हिस्ट्री लिखी, मैं आपको चेक करवाता हूँ। हिस्ट्री लिखी हुई है, चेक करें। तो ये इनका मज़ार डेथ ऑफ जहांगीर, ये सब ऊपर लिखा हुआ सुनो। ये जी मज़ार जहांगीर अकबर का, ये देखें वो किला। ये सारी इसकी हिस्ट्री लिखी हुई है, ऊपर लिखा हुआ है शहंशाह जहांगीर वापसी जिस्म के महफूज इधर रखने के लिए कुछ हिस्से जिस्म के इधर दफनाया और कुछ लाहौर में। ये दूर हो गए इस वजह से उधर ले गए होंगे लाहौर में। ये नहीं कुछ कहा जा सकता, क्योंकि इधर तो बाइक पे आना भी बहुत मुश्किल है। 1627 हम तो पता नहीं कैसे आ गए, हमारे से 4-5 सदियाँ पहले की बात है। हाँ तो फिर यही होगा, लाहौर नज़दीक होगा। तो उन्होंने ऊपर तो ऐसे ही लिखा हुआ है। हाँ ये तो मैंने चेक करवाया जिस्म के कुछ हिस्से इधर हैं और कुछ हिस्से लाहौर। चले, हो सकता है। यहाँ से वापसी की तैयारी हो गई है, तो इधर से वापस अब चलने लगे हैं क्योंकि बहुत घूम फिर लिया, वीडियो भी काफ़ी बना ली है, तो झील पे भी नहा लिया। तो मैंने कहा चलो ड्रेस चेंज कर लेता हूँ। ड्रेस हो गया चेंज, अभी वापसी की तैयारी करते हैं, तो चेक करवाते हैं पूरा। ये भी वापसी जाने की तैयारी हो गई है, बहुत घूम फिर लिया बहुत ज़्यादा, अभी फुल लाइन हो गई है। तो वापसी पे जा रहे हैं, तो वापसी में जाकर आपको चेक करवाते हैं। रास्ता यहाँ हो सकता है व्लॉग बने या ना भी बने, चेक कर लें। खत्म, बाय बाय, टाटा। होप यू गाइस एंजॉय दिस वीडियो। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक भी कर दें, क्योंकि आगे बहुत ज़्यादा वीडियो इंशाल्लाह आएंगे। इससे भी अच्छी वीडियो को प्लीज़ सपोर्ट करें। आपकी सपोर्ट के लिए